जिसको अपडेट देखना है चैनल बने हुए हैं स्पेशली। सो हेलो गाइस, क्या हाल चाल सभी के, स्वागत है एक नई वीडियो में। आशा करता हूँ कि आप लोग इंजॉय कर रहे होंगे। तो चलते हैं घर और आप लोग राइड को एंजॉय करो और कुछ बातचीत भी करते हैं। तो इसमें 2:43 हो रहा है, तो सही है, अच्छा है यार। टाइम भी दिखा रहा है मुझे, मैंने पहली बार इस पर ध्यान दिया है कि टाइम भी इसमें दिखा रहा है। और रोड इतना बढ़िया हो गया है कि हम लोग बाइक चला रहे हैं काफ़ी तेज़ और फील नहीं हो रहा है इस पर। तो अभी मैंने ब्रेक जब लगाया तो फील हुआ कि यार भाई काफ़ी तेज़ है। और रेडर को भगा के, रेडर को चला के मतलब राइड करके मज़ा आ जाता है एकदम, क्या बताएं। 125 सीसी में ऐसी बाइक बना दी है भाई। लेकिन यही है कि अब इसको भी टक्कर मिलने वाली है। एक्सट्रीम 125R जो नई आई है भाई, उस पर भी दिल आ गया है। काफ़ी बढ़िया गाड़ी है। अभी तक रेडर फेवरेट था, लेकिन अब 2 गाड़ियाँ लिस्ट में आ गई हैं, मतलब 125 सीसी सेगमेंट में। और ड्यूक का बात, वो काफ़ी महंगी है और जिससे मतलब आउट ऑफ कंट्रोल गाड़ियाँ हैं वो। आउट ऑफ कंट्रोल मतलब बजट के हिसाब से। तो आप लोग बताना कि एक्सट्रीम 125R जो आ रही है वो कैसी आप लोग को लगती है, कमेंट में बताना, यहाँ तक अगर वीडियो देख रहे हो। और बात किया जाए मेरा जो ओपिनियन है, तो मुझे लगता है जहाँ की फ़ीचर में वो अच्छी है इससे, मतलब हर तरह से अच्छी है फ़ीचर में। और थोड़ा सा लुक इससे बेटर है। और सबसे बड़ी बात है कि वो ABS है उसमें। लेकिन मुझे जहाँ तक कि लगता है, मेरा ओपिनियन ये है कि एक्सट्रीम 125R इसको पिकअप और टॉप स्पीड के मामले में नहीं बीट कर पाएगी, जहाँ तक कि मुझे लगता है। आप लोग कमेंट में ज़रूर बताना कि एक्सट्रीम 125R इसको परफॉर्मेंस के मामले में बीट कर पाएगी कि नहीं, क्योंकि रेडर का वेट उससे कम है और उसका वेट 134 शायद है और रेडर को 122 ऐसे कुछ है। और उसके बाद बात किया जाए रेडर का तो रेडर में थोड़ा सा पावर है, मतलब पावर लगभग सेम ही है, थोड़ा सा ज़्यादा एक्सट्रीम का है लेकिन वेट के हिसाब से। और हीरो अभी करिश्मा को बनाया है काफ़ी बढ़िया, मतलब परफॉर्मेंस के मामले में। लेकिन और जहाँ तक कि मैंने सुना है कि लोग बोल रहे हैं कि वो ग्लैमर वाला इंजन को ही उस हीरो ने थोड़ा इम्प्रूव किया है और उसी को एक्सट्रीम बनाया उसी से। तो देखते हैं फिर क्या होता है। तो इसको मैंने इको मोड पे ही चलाया है क्योंकि फ्यूल थोड़ा इसमें कम था और मैंने भी इसमें 50 का फ्यूल डलवाया है, तो फ्यूल इसका कम था थोड़ा, तो इसीलिए मैंने इको पे चलाया। और तो बाकी अपना भाग ही रहा, स्ट्रेच अच्छा है ही रोड पे। तो देख सकते हो डिवाइडर भी बना दिया गया है। और बनारस में चैनल बहुत सारे हैं जो काम हो रहा है बनारस में उसका अपडेट दे रहे हैं। तो चैनल बहुत सारे बने हुए हैं, तो इसलिए मैं बहुत अपडेट नहीं देता। जिसको अपडेट देखना है चैनल बने हुए हैं स्पेशली। जय हो बाबा।
तो चलो गाइस, सब लोग पहुंचने वाले हैं घर। और यही थी वीडियो। अगर वीडियो यहाँ तक देख रहे हो तो वीडियो को लाइक कर देना, और वीडियो को एंजॉय किया हो तो कमेंट कुछ करना। क्वेश्चन मैंने बहुत सारे पूछे हैं, आपका कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट कर सकते हो। और मिलते हैं तब तक के लिए अगले वीडियो में। बाय बाय।